हेलो एवरीवन, मैं अंजलि कुकिंग ब्यूटी से। तो आज मैं बताने वाली छोले की रेसिपी जो 10 मिनट में बन जाएगा फ्रेंड, और बहुत ही टेस्टी लगता है। तो उसमें मैं प्याज और ये टमाटर भूनने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि मैं डालूंगी ही नहीं वो। तो स्टार्ट कर रहे हैं हम। तो ये मैं रात भर के लिए छोले गला दी थी, तो अच्छे हमारे गल गए हैं। अब इसे हम बॉइल्ड करेंगे। तो ये मैं अच्छे से पानी से साफ़ भी कर ली हूँ इसे। तो ये इसमें अब कुकर में डाल दी हूँ मैं। अब पानी डाल देंगे हम। पानी थोड़ा ज़्यादा डालेंगे जिससे वो चिपक के जले नहीं। तो ये देखिए पानी हम डाल दिया। अब इसमें एक हम पोटली बनाएंगे। तो ये मैं एक कपड़ा ली हूँ, उसमें अब हम डालेंगे ये आंवला, सूखा आंवला जो होता है, आपको मार्केट में तुरंत मतलब आसानी से मिल जाएगा। तो ये सूखा आंवला है। ये मैं ली हूँ 2 बड़ी इलायची, और ये मैं 2 टेबल स्पून डाल रही हूँ चाय की पत्ती। तो अब इसे हम क्या करेंगे, ऐसा पोटली बना लेंगे इसको, और ये मैं डाल दूंगी इसमें, कुकर में डाल दूंगी। तो इससे बहुत अच्छा कलर आएगा फ्रेंड्स। तो ये मैं डाल दी हूँ। अब हम कुकर बंद। अब इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और बेकिंग सोडा। ये मैं बेकिंग सोडा 1/2 टेबल स्पून डाल रही हूँ, जिससे हमारा आसानी से पक जाएगा, गल जाएगा। और ये टेस्ट के अकॉर्डिंग मैं नमक डाल रही हूँ। अब कुकर बंद करके मैं क्या करूँगी, इसको 4 से 5 सीटी लगाऊंगी मैं। तो ये देखिए, अब हम देख लेते हैं हमारे हो गए हैं छोले कि नहीं। तो देखिए कलर कितना अच्छा आया है। तो अब ये पोटली हम निकाल देंगे बाहर। तो थोड़ा सा गरम ज़्यादा है। अब मैं आपको एक छोले दिखाती हूँ कि अच्छे हमारे पक गए हैं छोले। तो ये देखिए थोड़ा सा गरम ज़्यादा लग रहा मुझे। तो ये देखिए मैं देखी दबा के, तो अच्छे पक गए हैं। अब हम इधर पैन चढ़ाएंगे या कढ़ाई जो भी, उसमें हम 3 से 4 टेबल स्पून डालेंगे ऑयल। उसमें हम डालेंगे अब ये मैं अदरक ली हूँ, 7 से 8 में लहसुन की कली ली हूँ, और 3 में मिर्च ली हूँ, वो कट कर ली थी मैं, और वो डाल दी हूँ मैं इधर। अब इधर मैं डालूँगी 1 टेबल स्पून जीरा। तो ये मैं ये कुछ खड़े मसाले डाल रही हूँ, जैसे लौंग और इलायची डाल रही हूँ मैं 3-4-5। और इधर हम डालेंगे 1 टेबल स्पून ये डाल रही हूँ मैं जीरा। 1 टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं इधर राई, और 1 टेबल स्पून में डाल रही हूँ इधर धनिया मसाला पाउडर, और 1/2 टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं हल्दी पाउडर, और ये 1/2 टेबल स्पून डाली हूँ मैं ये मिर्च, लाल मिर्च पाउडर। और ये मैं धनिया, हरा धनिया डाल दूँगी थोड़ा सा। और ये मैं काला नमक डाल रही हूँ चटपटा बनाने के लिए। और जीरा पाउडर मैं डाली हूँ इधर 1 टेबल स्पून। और ये गरम मसाला पाउडर डाली हूँ 1 टेबल स्पून। और ये मैं 1 टेबल स्पून डाली हूँ मैं अमचूर पाउडर, थोड़ा सा चटपटा खट्टा जिससे आए हमारे छोले। और इसे हम भूनेंगे। तो फ्रेंड्स गैस को हमें मीडियम ही करना, नहीं तो हमारा मसाला जल जाएगा। तो ये इसे अब हम पकाएंगे अच्छे से। और इधर हम टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल रहे हैं। आप नमक अपने हिसाब से जैसा खाते हो उसके हिसाब से आप डाल सकते हो इसमें। तो ये देखिए हमारा मसाला भुन गया है, अच्छा हो गया है। अब इसमें हम डाल देंगे जो छोले उबाले थे वो डालेंगे। पानी के साथ ही हमें डालना है, पानी भी डालना है, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। तो ये देखिए अब इसे हम चलाएंगे, अच्छे से मिलाएंगे, पूरे मसाले में मिल जाए जिससे। अब इसे हम ढक देंगे। तो 1-2 मिनट के लिए हम इसे ढक देंगे, फिर हम चेक करेंगे। तो ये देखिए अब इसे हम थोड़ा सा मैश कर देंगे, जिससे थोड़ा सा ये जो खड़े खड़े छोले हैं तो थोड़ा सा मैश हो जाएगा तो अच्छा लगेगा। आपको अगर ऐसे ही पसंद है तो आप ऐसे भी रहने दो तो अच्छा लगेगा। तो ये मैश कर दी हूँ मैं। अब इसे फिर से हम 1-2 मिनट के लिए ढक देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारे छोले रेडी हो गए हैं। इसमें मैं डाल देती हूँ हरा धनिया, और मैं भटूरे की भी रेसिपी इसमें बनाई हूँ, तो उसको आपको लिंक में दे दूँगी, तो आप देख लेना। 10 मिनट में बना हुआ मेरा भटूरे की भी रेसिपी। तो ये मेरा रेडी हो गया फ्रेंड्स। तो मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। ओके बाय, टेक केयर।